Match the items of column 1 with suitable items in column 2. So फर्स्ट इज सेलिब्री ग्लैंड. तो सेलिब्री ग्लैंड में क्या सिक्रीट होता है? सलाइवा सिक्रेशन. सेलिब्री ग्लैंड, सेलिब्री सिक्रेशन. स्टमक. स्टमक में आपका एसिड रिलीज होता है, जो HCl एसिड होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड. स्टमक में आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिलीज होता है. देन लिवर. लिवर में आपका बाइल जूस सिक्रीट होता है. रेक्टम. रेक्टम में आपका जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो स्टोर होता है, ताकि जब वो स्टूल की फॉर्मेशन में एक्सक्रीट होता है. देन स्मॉल इंटेस्टाइन. स्मॉल इंटेस्टाइन में आपके डाइजेशन कंप्लीट हो जाती है. एंड देन लार्ज इंटेस्टाइन. लार्ज इंटेस्टाइन में आपका एब्जॉर्प्शन ऑफ